अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं रहमान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल टेक्निकल रहमान ऑनलाइन। दोस्तों, आज हम आपको एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हुए हैं। इस पंप को किसी तरीके से 12 वोल्ट पंप को किस तरीके से खोलते हैं और इसे खोलना बहुत आसान तरीका है और इसे बहुत आसानी से खुल जाता है। दोस्तों, आए शुरू करते हैं। दोस्तों, आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, ताकि प्रेस बेल आइकन को दबा दीजिएगा दोस्तों, जब आप मैं नई वीडियो लाऊं तो आपके लिए दिलचस्प मालूमात दे सकूं। दोस्तों, आए शुरू करते हैं।